आज जब हम में से कोई बंदा या मुझ जैसा बंदा जब कोई गुनाह का इरतक करता है जब गुनाह करता है या रब रब के रसूल के हुकम की नाफरमानी करता है तो देखें ना हज़रत अगर हम सोचें इस बात को कि हम अल्लाह के हुकम की नाफरमानी कर रहे हैं हजूर पाक करी सलात व सलाम के हुक्म की नाफरमानी कर रहे हैं जो हमें हुक्म मिला जो हमें बात बोली गई हम उससे फिर गए जो हज़ूर पाकर ही सलात व सलाम ने हमें प्यारा दीन अता फरमाया हम उसमें खयानत करने लग गए हज़रत है बड़ा मुश्किल है ना ये काम फिर कि जब एक बंदा मुसलमान मोमिन भी गया सलात व सलाम को मानने वाला है तो आपसे मोहब्बत करने वाला है और अपने काम अल्लाह ये हज़रत बबा फरीद रहा ये बुज़ुर्ग जो होते हैं ना इनको रब तला की तरफ से ये हुक्म दिया जाता है कि आज फ़लां जगह जाओ सैर करने के लिए आज फ़लां जगह जाओ सैर करने के लिए आज फ़लां बस्ती में जाओ आज फ़लां शहर में जाओ आज फ़लां इलाके में जाओ तो बाबा फ़रीद रहा ने आपको हुक्म हुआ कि एक बस्ती में जा के ना उन लोगों को मिल के आए सैर करके आए तो हजरत खाजा गलाम फरीद रम् तबा फरीद रहा आप हुक्म के मुताबिक उस बस्ती में गए सैर करने के लिए और ये भी हुक्म है कि जिस जगह पर जाओ ये एक सुन्नत है और आपने भी कोशिश करनी है कि इस पर अमल करना है बहुत ही अच्छा तरीका हमारे बुज़ुर्गों का तरीक़ा है कि जब भी किसी जगह पर जाएं, किसी शहर में जाएं, तो कोशिश करें कि उनसे पूछें कि यहाँ पर कोई अल्लाह वाला तो नहीं रहता अगर रहता है तो उसको मिलने जाएं। अगर बुज़ुर्गों का कोई दरबार है कोई मज़ार है तो वहाँ पर जाके हाजिरी दें ये बुज़ुर्गों का तरीका जैसे आपको हुक्म हुआ आप रवाना हुए उस जगह के लिए वहाँ पर जाकर आपने इसी तरह पूछा कि यहाँ पर कोई अल्लाह वाला रहता है यहाँ कोई अल्लाह अल्लाह के साथ मोहब्बत करने वाला कोई अल्लाह वाला भी रहता है तो लोगों ने बोला हाँ ये पहाड़ की बुलंद चोटी के ऊपर उन्होंने अपनी जगह बनाई हुई है वहाँ पर बैठ कर रात दिन जो है ना वो इबादत करते रहते हैं वो अल्लाह वाले हैं वो अल्लाह वाले हैं तो बाबा फरीद रहा आप बड़ी मेहनत के साथ बड़ी मुशक्क़त के साथ पहाड़ी के ऊपर चढ़े बुज़ुर्गों के पास पहुँचे तो क्या देखा कि बुज़ुर्ग जो हैं उनकी जो जगह है जहाँ पर वो रहते थे उसके बाहर ना एक टांग कटी हुई पड़ी है वो बड़े हैरान हुए कि अंदर अल्लाह वाला बैठा है बाहर टांग कटी हुई है ऊपर कोई गोश्त पोस्त कुछ भी नहीं हड्डी बड़े हैरान हुए अंदर जाके बैठे गुफ्तु हुई जीारत की कुछ अच्छी अच्छी बातें सुनी कुछ सुनाई फिर वापस आने लगे जियारत करके तो ये भी हज़ूर पाकलीसलाम की सुनना था कि जब कोई आपको मिलने आए आपकी दुकान पर आए आपके घर पर आए जहाँ मर्जी आए तो उसको दरवाज़े तक रुखत करने जाए ये भी सुनना था तो वह जो अल्लाह वाला था वो जो उस ग़ार में बैठ के इबादत में मशगूल था वो ये सुन्नत पूरी करने के लिए उठा अपनी जगह से तो बाबा जी फरमाते हैं कि मुझे पहले नहीं पता चला लेकिन जब वो उठे तो मुझे पता चला कि एक टांग इनकी भी नहीं है बड़े हैरान हुए और वो बाबा जी लिखते हैं कि मैंने फिर डरते डरते पूछा कि जी एक टांग बाहर कटी हुई पड़ी है और टांग आपकी भी नहीं है क्या ये एक मामला नहीं। तो नहीं वो कहने लगे हाँ एक ही है वो टांग मेरी है तो बाबा जी आगे से पूछने लगे कि ये कैसे हुआ अब ये तो हो नहीं सकता कि इतना बुलंद पहाड़ की चोटी पर कोई बंदा एक टांग के साथ चढ़ के आ जाए आए तो आप दो टांगों के साथ ही होंगे मामला बाद में हुआ जो हुआ तो क्या आप मुझे बताएंगे कि क्या हुआ वो जो अल्लाह वाला था वो कहने लगा जी रब तला की मोहब्बत मिली लौ लगी चढ़ गया पहाड़ी पे, गार में बैठ गए जिक्र करते रहे जिक्र करते रहे रब की इबादत करते रहे रब का कुर्ब मिला तो फिर आजमाइश आ गई होते ना नमाजी नमाज पढ़ते हैं इबादत करते हैं कोई तकलीफ़ आ जाए तो छोड़ जाते हैं यार हम नमाज़ भी पढ़ रहे हैं इबादत भी कर रहे हैं टेंशनें फिर भी बढ़ रही हैं फिर वो नमाज़ छोड़ जाते हैं फिर वो बेयीनी का शिकार हो जाते हैं तो वो जो बुज़ुर्ग थे उन्होंने बोला कि मैं इतना इबादत में लगा रहा रात दिन फिर रब तला की आजमाइश आई आजमाना चाहा कि यह हमसे कितना मोहब्बत करता है आजमाइश क्या एक कि सात दिन लगातार सुबह शाम बारिश होती रही पूरे सात दिन सात दिन के बाद गार पत्थर की थी इतना ठंडी हो गई कि मेरी जान जो है वो हलक तक आ पहुँची के करीब था कि मैं मर जाता तो क्या हुआ सातवें दिन के बाद सूरज निकला और ये उम्मीद भी बात है कि जब बारिश के बाद सूरज निकलता है ना तो आसमान इतना खूबसूरत सा लगता है उसकी वजह ये होती है कि जो गर्दों को बार आसमान की तरफ उड़ रहा होता है वो सारा नीचे बैठ जाता है खूबसूरती नुमायाँ होती है तो वो बुज़ुर्ग जो थे वो कहने लगे कि सातवें दिन जब सूरज निकला धूप निकली तो मैं अपनी सर्दी ख़त्म करने के लिए धूप सेकने के लिए गार के मुंह पे आके बैठा मेरी अक्ल मारी गई मेरी सोच ने काम नहीं किया कुछ भी समझ नहीं आया मुझे मैं वहाँ पर धूप सेक रहा था एक ख़ूबसूरत औरत वहाँ से गुज़री और मेरी अचानक से नज़र पड़ गई तो मेरी नज़र जब पड़ी ना तो मेरे दिल में फिर चाहत पैदा हुई कि इतना ख़ूबसूरत औरत है ज़रा इसको दोबारा तो देखो वो कहते हैं कि मैं जब इस नीयत के साथ इस इरादे के साथ गार के बाहर क़दम रखने लगा कि मैं दोबारा जा के इस खूबसूरत औरत को देखूँ ये है कौन तो कहते जब मैंने पहला कदम बाहर रखा ना तो आवाज़ आई वाह जे वाह इश्क के दावे हमारे साथ और जाते गैरों के पीछे हो इश्क़ के दावे हमारे साथ करते हो और जाते गैरों के पीछे हो तो वो बुज़ुर्ग कहने लगे यही बात सुननी थी जो टांग सबसे पहले गैर के लिए उठी थी मैंने वही काट डाली फिर बैठ गया बुज़ुर्गों ने तो ऐसे ऐसे, ऐसे अल्लाह को राज़ी किया जी हमने क्या किया हज़रत बिलाले हब शरत कुवेलों पर आपको लिटाया जाता था लेकिन फिर भी आपकी ज़ुबान से आहत आहद के नारे लगते थे सहाबा के राम ने तो ऐसे ऐसे इबादत की पेट पर पे पत्थर बांध बांध के रब की इबादत करते रहे हमने क्या किया हमारे तो दावे ही हैं बस कि हमारा इश्क है लेकिन अमल कोई नहीं है इश्क के दावे हमारे सब के हैं कि जी अल्लाह से अल्लाह के रसूल से मोहब्बत है लेकिन अमल कोई नहीं है अब ये बात आप भी मानते हैं मैं भी मानता हूँ और हर मुसलमान मानता है कि दुनिया से दुनिया में सबसे ज़्यादा जो खूबसूरत तरीन तख्लीक की गई वो एक ही ज़ात है, आका करी मरे सलात सलाम की जात। दुनिया रहती बाकी दुनिया तक बड़े हसीन आएंगे, बड़े खूबसूरत आएंगे, लेकिन आपके जैसा कोई नहीं जाएगा वह अहसन मिनका लम तरह का तो आई नहीं व अजमल मिन का लम दिन नसा खुलिकता मुबर्रा अम मिन कुल्ली अबिन का अन्न का कद खुलिकता का मातशा गोया जैसे आपने चाहा वैसे आपको बनाया गया हर ऐब से पाक हमने कभी आप जैसा खूबसूरत देखा ही नहीं देखते कैसे किसी माँ ने पैदा किया ही नहीं वो खूबसूरत तख्लीक जब रब तला ने आपको तख्लीक़ फरमाया जब आप दुनिया में भेजे गए हमारी रहनुमाई करने के लिए रब तला की पहचान देने के लिए तो आप सब इस बात पर ईमान रखते हैं मुझ समेत कि खूबसूरत तरीन जो चेहरा जो ख़ूबसूरत तरीन तख्लीक है वो आका करीब रेगी सलात व सलाम की ज़्यादा और कोई नहीं तो खूबसूरत तरीन जो तख्लीक है उनके मुंह पे क्या थे? सुन्नत के मुताबिक दाढ़ी थी अब मैं बात करूंगा नहीं गुस्ताखी से डर लगता है लेकिन हज़रत जी अगर ये चीज़ चेहरे के लिए ख़ूबसूरती में इजाफा ना करती अगर ये ना होती तो उस चेहरे पे भी ना होती लेकिन थी हज़रत अली के चेहरे पर भी थी हज़र सैदान गनी रद्ह तब के चेहरे पर भी थी तमाम सहाबा के राम के चेहरे पर थी जितना भी अम्बिया आए सब के चेहरे पर थी तो इतना खूबसूरत तरीन तख्लीक के चेहरे पर अगर ये दाढ़ी हो सकती है तो हम ज़्यादा खूबसूरत हैं, हम ज़्यादा खूबसूरत हैं एक बुज़ुर्गों ने लिखा था ना हज़रत संगिया एक कख रख लें कल भी कख रह जाएगा जी ये भी बड़ी सी है बड़ी अक्लमंद है ना ये दाढ़ी औरत के मुंह पे कभी नहीं आई कभी भी नहीं आई ये जब भी आई है मर्द के चेहरे पे आई है और हज़रत जी इस दाढ़ी की क्या शान बताऊँ तो, क्या शान बताऊँ मैं इसकी फिर मेरा मौजू तब्दील हो जाना है फिर मैं अपने मौजू से हट जाऊँगा टाइम बहुत थोड़ा होता है इस दाढ़ी की शान ये है कि इसमें अगर एक सफ़ेद बाल आ जाए दाढ़ी मुकम्मल है एक सफ़ेद बाल है और वो बंदा इस दुनिया से चला गया तो रब ताला और रब के फरिश्ते हया फरमाते हैं, उस बंदे को अजाब देने से जिसकी दाढ़ी में एक सफ़ेद बाल तो जिसकी सारी दाढ़ी सफ़ेद जिसने दाढ़ी को सजा के रखा हो सफ़ेद दाढ़ी हो उसके साथ क्या होगा तो खैर हजरत जी हमने तो कोई कुर्बानी नहीं दी ना हमने कोई कुर्बानी नहीं दी सह के राम ने तो पत्थरों पे भी सजदे किए दीन ने तो हमसे कुछ मांगा ही नहीं अब ये देखिए हमारी मस्जिद कितना खूबसूरत है सर्दियाँ आए गर्म पानी गर्मियाँ आए तो ठंडी हवाएं फिर भी हम मस्जिद में ना आए तो ज़्यादती है ना हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते हैं अगर हम बाफा होते तो क्या होते अरे जी देखें दीन ने हमसे कोई भी कुर्बानी नहीं मांगी कोई भी कुर्बानी बस पांच वक़्त मस्जिद में आना वो भी हमसे नहीं होता पांच वक़्त महबूब के दर से आवाज़ आती है कि आ जा हम उधर भी नहीं जा सकते और गुनाहों पे डटे हुए हैं लगे हुए हैं गुनाहों पे पता ही नहीं है कि हज़रत ये गुनाह हमने किया है हमें इसकी सज़ा क्या मिलेगी रात दिन हर वक़्त गुना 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 नेकी तो कभी की नहीं हजरत सालबा बिन अब्दुलरम रत तब आपके बारे में एक रिवायत मिलती है कि आप हुजूर हजूर पागले सलातम के ना पास बैठा करते थे ज़्यादा हर वक़्त बैठते थे एक दिन आपको हुजूर हज़ुर पागल सलातम ने फरमाया क्या सालबा ये फलाँ काम है जाके ये करके आओ वो जो साहबिया रसूल थे आप उठे अपनी जगह से और उस काम की तरफ रवाना हो गए तो ये रिवायत के अल्फाज हैं हदीस के अल्फाज कि वो सहाबी रास्ते से जा रहे हैं तो उन्होंने क्या देखा कि एक घर का दरवाज़ा खुला हुआ एक औरत के सर से दुपट्टा उतरा हुआ आपकी नज़र पड़ी शहावत का गलबा हुआ गलत सोच आगे तड़प उठी सिर्फ़ देखा गलत सोच सिर्फ जहन पे हल्की सी आई है तड़प उठे कि ये मैंने क्या कर दिया मैंने रब तला के फरमान की नाफरमानी कर दी मैंने हुजूर हजूर पाकि सलाद सलाम के साथ खयानत कर दी आपने तो हमें इन चीज़ों से मना फरमाया था और मैं उधर ही जा निकला तो रिवायत के अल्फाज़ हैं एक दिन दो दिन तीन दिन, दिन, दिन चार दिन नहीं पूरे चालीस दिन जंगलों में रोते रहे हजरत जी सफ़ेद चादर हो ना जी उस पर धब्बा बड़ी दूर से नजर आता है सफ़ेद चादर पे धब्बा बड़ी दूर से नज़र आता है तो जब आपसे ये गुनाह हुआ तो आप जंगल की तरफ जा निकले रोते रहे रब को मनाते रहे तोबा करते रहे रात दिन लगे रहे तो अल्लाह ताला ने जबरील अमीन को भेजा कह जबरील अमीन जा जाके मेरे महबूब को बता के आपका ये गुलाम जो है इसका रोना हमने कबूल कर लिया है इसकी तौबा कबूल हो गई है इसको वापस बुला लें अपनी बारगाह में तड़प रहा है तड़प रहा है वो अपने पास वापस बुला लें तो हदीस के अल्फाज हैं कि हज़ूर पागरी सलात सलाम ने हज़रत अलीज़ा ये हज़रत सैदना उम्र फारुक रदील तक आप में से किसी एक को भेजा कि जाओ जाके सालबा को बुला के लाओ पूछते पूछते जंगल की तरफ जा निकले तो एक बंदा वहाँ पर अपने जानवर चरा रहा था तुझसे पूछा कि आपने यहाँ पर सालबा बिन अब्दुलरहमान को देखा कहने लगे नहीं उनको तो नहीं देखा लेकिन एक बंदा ऐसा है जो सारा दिन सारी रात रोता रहता है उसके रोने का आलम यह है दर्द यह है कि उसको देख के हमें भी रोना आता है उसका दर्द हमसे भी नहीं देखा जाता इतना तड़प है उसके रोने में रात दिन रोता रहता है इबादत में लगा रहता है हम उसको जानते हैं तो जाके क्या देखा कि वो इस सालबा बिन अब्दुलरहन है रात दिन रो रो के अपने रब को राजी कर रहे हैं और गुनाह भी हल्का सा छोटा सा गुनाह और इतना नदामत है। तो जब आपने देखा ना कि हजरत हज़रतलीतदा रद्ल त आप आ रहे हैं तो आप डर गए तारी हो गया और रो कर पूछने लगे क्या मेरी मजाहमत में कोई आया तो नहीं नाजिल हो गई जो मुझसे गुना हुआ वो कहने लगे नहीं हमें इस बात का तो इलम नहीं लेकिन चल हुज़ूर पाक रही सला तो सलाम ने तुझे बुलाया वो कहने लगे मैं सामना नहीं कर पाऊँगा मैं सामना नहीं कर पाऊंगा इस चेहरे के साथ मैं उनके सामने कैसे खड़ा होऊंगा कैसे जाऊँगा मैं उनके सामने कि उन्होंने तो हमें फरमाया था कि गुनाहों से बचना है मुझे गुनाह हो गया हुजूर पाक ही सलात वाम के फरमान से मैं फिर गया तो मैं कैसे उनके सामने खड़ा होऊंगा मेरे अंदर ये हिम्मत नहीं लिहाजा ऐसा करना कि जब हुजूर पाक ही सलात वाम नमाज में होना फिर मुझे ले जाना है। फिर मैं आ जाऊँगा तो ये अल्फाज हैं कि मगरब की नमाज का वक़्त था तो आपको ले जाया गया तो हुजूर पाक ही सलात व सलाम नमाज में ये तिलावत कर रहे थे या यूहल इंसान उमा गर्र कबि रबिकल करी ए गाफ़िल इंसान किस चीज़ ने तुझे तेरे रब से दूर कर दिया हालांकि तेरा रब तो बहुत बड़ा करीम है किस चीज़ ने दूर कर दिया तो वो सहब रसूल जो थे उन्होंने जब ये आयत सुनी ना गश खा कर ज़मीन पर गिर गए तो आपके घर वाले आपको उठा के ले गए हजूर पाक ले सलात वाम को पता चला कि उनके साथ ये मामला हुआ तो फिर हज़ू पाक रही सलाम खुद चल करके कर, तो सहब रसूल के घर जा के देखा तो हालत बेहाल है मामला पूछा बताया गया तो फिर हुजूर हज़ूर पाकर सलाद में आपका सर जो था वो उठा के अपनी गोद में रखा आपने सर हटा लिया आपने बोला यार यारसोल्ला नहीं ये गुनहगार बंदा जो है इसके काबिल नहीं कि इसका सर आपकी गोद में आए मैं बहुत गुनहगार हूँ मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया तो हज़ूर पाकर सलाद वाम ने दोबारा उनका सर उठाया और अपनी गोद में रखा और आपके माथे पर आपके माथे को चूमा फिर उसके बाद आपके बालों में हाथ फेरने लगे और तसलियाँ देने लगे क्या सालवा तेरी तोबा कबूल हो गई है अल्लाह ने तुझे माफ़ कर दिया तो फिर एक ठंडी सांस भरी फिर पूछने लगे रब के रसूल ने भी मुझे माफ़ फरमा दिया कहने तो लगे हाँ सालवा तुझे मैंने भी माफ़ कर दिया बस ये सुनना था एक आह निकली और रूह कफ से उसी से परवाज कर गई अल्लाह के पास चले गए आपका जनाजा जब होने लगा साहबा के राम उस जनाजे में शरीक थे हजरत सैदना जाबिर रद्ल आप बयान करते हैं कि जब हजूर पाकली सलाम उस जनाजे में साथ साथ चल रहे थे तो हालत ये थी कि आप एक कदम यहाँ रखते थे दूसरा उस जगह से हटा के किसी और जगह पर रखते तो साहबा कि राम ने पूछा कि यार रसूल्ला इसकी क्या वजह है कि आप एक कदम या दूसरा क़दम हटा के रखते गए तो हज़ूर पाकर सलात वसलाम ने शाद फरमाया कि क्या बताऊँ तुम्हें सालबा की तोबा रब को इतना पसंद आई है इतना पसंद आई है कि सत्तर हज़ार फरिश्ते इनका जनाजा पढ़ने आए थे सत्तर हज़ार फरिश्ते पैर रखने की जगह नहीं थी ऐसी तोबा कबूल हो गई हज़रत जी हम तो बड़े बड़े गुनाह करके डटे हुए हैं बड़े बड़े गुनाह लोगों का हक खा के डटे हुए हैं एक अचानक से नज़र पड़ी और शरीयत ने इसको माफ़ किया अचानक से नज़र पड़ जाए किसी औरत पे तो माफी है अचानक से नज़र पड़े और इतना नदामत इतना शर्मिंदगी के खौफ इलाहे से रूई का परवाज़ करके हज़रत हम कितना गुनाह कर कर के उस पर डटे गए हमने कभी सोचे नहीं है कि यार ये गुनाह गुनाह हमसे हो रहे हैं हम वो काम कर रहे हैं जिसे हमें मना किया गया हज़ूर पागली सलातम ने मना फरमाया रब तला ने हमें मना फरमाया लेकिन हमें ये एहसास ही नहीं होता कि यार ये गुनाह हम कर रहे हैं नाफरमानी है हर बंदा हर रोज़ हज़रत जी अपना मुहासबा करें ना देखें सुबह से शाम तक हमने कितना गुनाह कर डाले ज़रा से भी शर्मिंदगी नहीं होगी ज़रा सा भी खौफ नहीं आया कि हम रब तला के सामने कैसे खड़े होंगे और क़यामत का दिन वो दिन होगा साहिब ज़रा क़ुरान मजीद तो खोल के पढ़ो क़ुरान मजीद कैसे बयान करता है हाज़ा वला ये आयतें बताते हैं कि उस दिन किसी को बोलने की ताकत नहीं होगी इजाजत ही नहीं होगी कोई बंदा कुछ कह सके आंखें बोलेंगे कान बोलेंगे हाथ बोलेंगे जिसम का एक एक हिस्सा बोलेगा क्या बारी ताला इसने मुझे गलत कामों में इस्तेमाल किया था बारी ताला ये मुझे हमेशा गलत साइड पे लेके जाता था बारी ताला इसने कभी ये गुनाह मैं कर रहा हूँ पता नहीं मुझे तोबा की भी तोफ़ी मिलती है कि नहीं अक्सर औकात हम इस इस भूल में गुनाह कर जाते हैं ना कि कोई नहीं गुनाह कर लेंगे तोबा का मौका मिल जाएगा तोबा कर लेंगे ये लिखा हुआ मिलता है जो बंदा इस नीयत के साथ गुनाह करता है कि मैं बाद में तोबा कर लूँगा रब तला उसको तोबा की तोफ़ी नहीं देता गसान तो किस भूल में गुनाह करता है के बाद में तो तौबा कर लेगा तुझे मौका ही ना मिला तो क्या करेगा खुदा ना था अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे उस गुनाह के दौरान ही तुझे मौत आ जाए तो क्या करेगा वो सहाबी रसूल हम तो उस सहाबी के मकाम को भी नहीं पहुंच सकते जिस सहाबी ने एक भी नमाज नहीं पढ़ी आज का गौस कुतुब अब्दाल भी हो न वो एक सहबी रसूल की इज्जत और मकाम के बराबर नहीं हो सकता जिन्होंने एक भी नमाज़ नहीं पढ़ी तो हज़रत सालव तो आपकी महफिल में बैठा करते थे छोटा सा गुनाह हुआ और इतना नदामत हज़रत जी हम कितना बड़े बड़े गुनाह कर रहे हैं इस दुनिया के पीछे ये दुनिया जो फानी है ये दुनिया जिसका पता ही कोई नहीं है तो भी पिछले दिन चार दिन पहले आप बीती बात मैं बताऊँ चार दिन पहले मेरे उद मोहतरम बड़े शफीक उस्ताद मुझे कह रहे हैं कि बेटा ये काम है इसको कर दो मैंने कहा ठीक है उस्ताद जी मैं कर देता हूँ बोला कि बेटा ये काम जब आप करोगे आपको मैं इसका हदिया भी दूँगा मैंने बोला शाह जी इसकी ज़रूरत तो नहीं लेकिन उस्ताद शफीक बड़े ही प्यार करने वाले अभी भी उनकी वो आवाज़ मेरे पास महफूज है चार दिन पहले उन्होंने मुझे सही सलामत मैसेज किया कि बेटा ये काम कर दो ये काम फंसा हुआ है मैंने कहा ठीक हो सर जी मैं कर देता हूँ ठीक दो दिन बाद मैंने देखा कि उनका इंतकाल हो गया ठीक दो दिन बाद दो दिन पहले मुझसे कह रहे हैं सही सलामत हो कुछ भी नहीं है मुझे बोला कि बेटा ये काम कर देना मैंने कहा ठीक हो सर जी मैं कर दूँगा दो दिन बाद मैंने क्या देखा कि लिखा हुआ था इंतकाल हो गया ये तो ज़िंदगी है यार अब मेरा तो कोई ठिकाना नहीं है आप लोगों पे कोई ठिकाना नहीं है आज मैं यहाँ चला जाऊँगा आप आज यहाँ पे बैठे कल कहीं और चले जाएंगे। तो दुनिया तो ऐसे है ये तो किसी का ठिकाना नहीं है ये तो किसी के लिए यहाँ पर रहने की जगह नहीं है हम तो आए हैं आर्जी तौर पे, चक्कर लगाने आए हैं वापस तो जाना है इस रूहे ज़मीन पर अगर अम्बया किराम आके चले गए हज़र सैदना उम्र फारूक रद्ल तुम वो आप जैसे जलील जलीलर साहबी भी अगर इस दुनिया से चले गए हैं तो हम किस बाएँ क्या हमने नहीं जाना क्या हमसे नहीं पूछा जाएगा कि हाँ भाई बता क्या, क्या करके आया ये दुनिया जिसकी कोई औकात नहीं उसके लिए तूने रब को भी छोड़ दिया रब के रसूल को भी छोड़ दिया सब चीज़ें पीछे छोड़ के तुम दुनिया के पीछे लग गए एक बुज़ुर्ग थे ना हज़रा वो किसी बादशाह के पास गए तो बादशाह को कहने लगे जी ये क्या आप दुनिया के पीछे लगे हुए हैं अल्लाह अल्लाह किया करें अल्लाह को याद करें तोबा करें अपने मामलात दुरुस्त करें दुनिया में रह के क्या करना है तो वो जो बादशाह था वो कहने लगा ओए भगाओ यार इसको दरबार से बाहर करो इसको क्या पता शाही ज़िंदगी की शान शान क्या है जब भी मैं आता हूँ इतना बंदे मेरी इज़्ज़त में खड़े होते हैं तरह तरह का खाना मुझे मिलता है इसको क्या पता कि बादशाह की ज़िंदगी का लुत्फ क्या है निकालो इसको बाहरी ये तो फकीर है इसको तो पता ही नहीं किसी बात का तो वो फकीर था उसको निकाल दियो चला गया फिर एक दिन क्या हुआ वही बादशाह ना शिकार के लिए घर से बाहर निकला शिकार कर रहा है अकेला घोड़ा जो था जो सवारी थी उसकी वो सरकश हो गए काबू नहीं रहा अपने आप से बाहर हो गया जितना रोका वो रुका नहीं वो उसको उस जगह पर ले गया जहां पर पानी का एक भी कतरा नहीं था धूप ही धूप सहराई सहरा पहाड़ बड़े बड़े बड़ा हैरान हुआ बड़ा परेशान हुआ घोड़े ने वहाँ पर फेंका और भाग गया अब वो अकेला बादशाह कोई चीज़ नहीं प्यास की वजह से जान जो है वो हल्क तक आ पहुंची फिर एक बंदा वहाँ से गुजरा मशक उसने लटकाई हुई उसमें पानी तो बादशाह ने आवाज़ ओ भाई बात सुनो पानी दे दो मेरी जान हल्क तक आ पहुँचे मरने लगा वो कहने लगा क्या दोगे बदले में लगा मैं बादशाह हूँ कहने लगा होगा तो बादशाह जहां का मर्जी मैं नहीं जानता पानी लेना है तो कुछ देना पड़ेगा तो बादशाह ने कहा चलो मुझे पानी दे दो बदले में तुझे मैं आधी बादशाह देता हूँ उसने चमड़ा लिखला निकाला और उस पर लिखवा लिया बादशाह ने लिख दिया कि आधी बादशाह तेरी उसने पानी दिया बादशाह ने पानी पीना चाहा खुश्क हल्का था जल्दी जल्दी पीने लगे पानी अटक गया फिर जान पे आन बनी फिर आवाज़ लगाई ओ अल्लाह के बंदे फिर फंस गया क्या कोई है और इस तरह का हरबा तेरे पास के ये पानी नीचे चला जाए कहने लगा हाँ कहते कर दे कहते नहीं फ्री में नहीं करूँगा और देना पड़ेगा तो बादशाह ने सोचा कि यार अगर मर गया तो कुछ बाकी नहीं बचेगा जिंदा रहूँगा हो सकता दोबारा बादशाहत बन जाए जहाँ मैंने तुझे बाकी की आधी बादशाहत भी दे दी मेरा इलाज कर दे जिंदगी तो बच जाए ना तो उसने उसके पास भी टोटका था उसने वो किया पानी नीचे उतर गया बच गया सही हो के अपने बात दरबार में बैठा जा के फिर कई दिनों बाद वो फकीर जो था वो दोबारा आया कहने लगा बादशाह सलामत ये क्या ज़िंदगी जी रहे आप क्या रखा है ताज तख्त में अल्लाह अल्लाह किया करें हर वक्त नमाज़ पढ़ा करें कहने लगा ये वही है ना जो पहले भी एक दफ़ा आया था निकालो इसको बाहर हर दफ़ा आ जाता है ये इसको क्या पता कि बादशाहों की ज़िंदगी क्या होती है उसने कहा ठहर जाओ जरा उसने जेब से वो वो टुकड़ा निकाला चमड़े का निकाल के दिखाया बादशाह ये है तेरी बादशाहत ये तेरी बादशाहत का मुल है दो घूंट पानी के कतरे ये तेरी बादशाहत है जिसके पीछे तूने रब और रब के रसूल को छोड़ रखा है तो हज़रत ये दुनिया जिसके पीछे हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को छोड़ रखा है